شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون رمضان کا یہ مبارک مہینہ جس کی آمد آمد ہے مسلمانوں کے لیے یہ مہینہ نیکیوں کی بہار ہے یہ مہینہ اللہ کی رحمتوں کی برکھا برستی ہے اس میں اللہ اپنے بندوں سے راضی ہوتا ہے اور ان کے چھوٹے چھوٹے عمل اللہ قبول فرما کے زندگی بھر کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے یہ مبارک ماہ انسان روضہ رکھتا ہے اللہ کے لیے اور اللہ کے ملائکہ اللہ کے فرشتے جب تک انسان روزے سے رہتا ہے وہ روزے دار کی مغفرت کے لیے اللہ سے سوال کرتے رہتے ہیں یہ مبارک مہینہ جس میں جنت کے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے یہ رحمتوں والا مہینہ جس میں شیطان کو قید کر دیا جاتا ہے اس ماہ میں ایک رات جسے شب قدر کہا جاتا ہے ایک ہزار ماہ کی عبادت سے بہتر اس ایک رات کی عبادت ہے اس ایک رات میں اللہ کی عبادت اجر اور ثواب میں ہزار مہینے کی عبادت سے بہتر ہے یہ وہ مبارک مہینہ ہے جس کی ہر رات اللہ اپنے بندوں کی گردنوں کو جہنم کے کڑوں سے آزاد فرماتا ہے اے اللہ تجھے تیرے پیارے ناموں کا واسطہ ہے ہمارا شمار بھی ان خوش نصیبوں میں فرما دے جن کی گردنوں کو تو اپنی رحمت سے جہنم کے کڑوں سے آزاد کر کے اہل جنت میں شامل فرما دیتا ہے اس مہینے کا استقبال کیسے کرنا چاہیے اور اس مہینے کو کیسے گزارنا چاہیے رمضان کو کیسے گزاریں سب سے پہلے سچی توبہ اس رمضان کے آنے سے پہلے پہلے اپنے گناہوں سے اپنے اللہ کی طرف رجوع کرتے ہوئے ندامت کا اظہار کرتے ہوئے گناہوں پہ شرمندگی محسوس کرتے ہوئے
آئندہ نہ کرنے کے عزم کے ساتھ اپنے رب کے در پہ آئیے اور اپنے گناہوں سے معافی مانگیے. صغیرہ گناہ اللہ کی رحمت سے معاف ہو جاتے ہیں. ایک نماز پڑھی تو دوسری نماز تک وہ کفارہ بن جاتا ہے. جمعہ پڑھا تو اگلے جمعہ دو جمعے ادا کر لیے, درمیان کے گناہ صغیرہ اللہ کی رحمت سے معاف ہو جاتے ہیں. لیکن کبیرہ گناہ وہ بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتے. سچے دل سے اس رمضان کے آنے سے پہلے اپنے اللہ کی طرف رجوع کیجئے, اللہ کی طرف لوٹئے, اللہ کے در پہ آئیے, اللہ کے ہاں سوالی بنیے اور اللہ سے معافی مانگیے. اگر رمضان کے آنے سے پہلے کی زندگی اور بعد کی زندگی ویسی کی ویسی رہے, رمضان آئے گزر جائے, میں پہلے بھی بے نماز, رمضان میں بھی بے نماز, رمضان کے بعد بھی بے نماز, تو پھر میں نے رمضان سے کیا فائدہ اٹھایا؟ اپنے گناہوں کو یاد کیجئے, اپنے گناہوں پر اللہ سے معافی مانگیے, سچے دل سے توبہ کیجئے اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے نیک اعمال کرنے کی لگن, اس کا شوق اپنے دل میں پیدا کیجئے. آئیے دیکھیں وہ کون سے اعمال ہیں جس کو رمضان میں کثرت سے ادا کیا جائے اور اللہ کے ہاں اس کا درجہ بھی بہت بلند ہو. سب سے بڑا عمل رمضان کے مہینے میں روزہ رکھنے کا عمل ہے. لیکن یاد کر لیجئے گا, رمضان کے روزے اسی کو فائدہ مند ہوں گے جو پہلے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا مفہوم سمجھ چکا ہو, جو عقیدہ توحید کو پہچان چکا ہو, جو عقیدہ رسالت کو جان چکا ہو اور پھر اس کے بعد نماز ادا کرتا ہو. تیسرا سٹیپ جو ہے وہ رمضان کے روزوں پر ہے. میں خاص طور پہ اپنے اس جملے کو دہرانا چاہوں گا, کچھ ایسے بھائی بھی روزہ رکھتے ہیں جو روزہ رکھتے ہیں 3 بجے 4 بجے سحری کر کے سو جاتے ہیں, فجر کی نماز انہیں نصیب. وہ کہتے ہیں جی مولوی صاحب 10 بجے ہم نے ڈیوٹی پہ جانا ہے, اب سحری کھائیں پھر فجر کے لیے اٹھیں پھر ڈیوٹی کے لیے اٹھیں تو نیند پوری نہیں ہوگی. اگر کوئی روزے دار روزہ رکھتا ہے لیکن وہ نماز نہیں پڑھتا, وہ روزہ رکھتا ہے ظہر پہ بھی سویا رہتا ہے, عصر پہ بھی سویا رہتا ہے, افطاری بھی 7-8 بجے عشاء سے پہلے اٹھ کے کرتا ہے, ڈیوٹی کی وجہ سے, اوور ٹائم کی وجہ سے, دنیا کمانے کی بہرت کی وجہ سے وہ اللہ کے فرض کیے ہوئے ٹائم کو خود اپنی طرف سے بدل دیتا ہے, تو پھر یاد کیجئے یہ روزہ اس کے لیے کوئی فائدہ مند نہیں ہوگا. بخاری و مسلم میں پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا بیان, آپ کا فرمان سنیے, ابن آدم کی ہر نیکی کا اللہ 10 گناہ تک اس کو اجر دیتا ہے, 10 سے لے کے 700 گناہ تک اس کے ثواب کو بڑھا دیتا ہے, لیکن روزہ صیام یہ ایک ایسا عمل ہے کہ مالک فرماتا ہے اِلَّا الصِّيَام فَإِنَّهُ لِي, روزہ خاص میرے لیے ہے, روزہ خاص میرے لیے ہے, اس کا بدلہ بھی قیامت کے دن میں ہی عطا کروں گا. روزہ ایک ایسا عمل ہے جس میں ریاکاری بہت قلیل اس کے چانس ہے کہ انسان ریاکاری کی طرف آئے. آپ حج کرنے جاؤ گے, آپ عمرہ کرنے جاؤ گے, ظاہر ہوگا لوگوں کو پتہ لگے گا, آپ نماز پڑھتے ہو لوگوں کو پتہ ہے, لیکن روزہ ایک خاص داخلی عمل ہے جو آپ کے اور آپ کے اللہ کے درمیان ہے. دوپہر کے 12 بجے ہے, تپتی دوپہر ہے, گرمی شدید ہے, آپ کمرے میں ہو اور کوئی ہے بھی نہیں, پانی موجود ہے آپ نہیں پیتے, کھانا موجود ہے آپ نہیں کھاتے, کیوں؟ اللہ کی رضا کے لیے. اس میں ریاکاری کا چانس بہت کم ہے, لیکن نیت صحیح ہونا بہت ضروری ہے. اکثر لوگوں کو آپ نے سنا ہوگا جو دین سے بیچارے دور, وہ محنت کر کے بھی خسارے والے لوگوں میں ہی رہتے ہیں. جی روزہ بات تو مشکل ہے, کام تو مشکل ہے, لیکن دیکھو اگر میں نے روزہ نہ رکھا تو میرا رومیٹ کیا کہے گا, میرے کمپنی کے لوگ کیا, چنگا پلا ہے, ہٹا کٹا ہے, کھاندہ پھردہ ہے, پھر بھی روزہ نہیں رکھتا, لوگ کیا کہیں گے, چلو میں بھی روزہ رکھ لیتا ہوں. اگر یہ نیت رہی کہ لوگ کیا کہیں گے تو محنت کر کے انسان برباد ہو گیا, پیاسا بھی رہا بھوکا بھی رہا, لیکن اس بھوک اور پیاس کا اسے کوئی فائدہ نہ ہوگا. روزے دار کے لیے مالک فرماتا ہے روزہ میرے لیے, میرے لیے پیاس برداشت کر رہا ہے, میرے
رہا ہے, میرے لیے خواہشات سے دور ہو رہا ہے, اس کا اجر بھی اس کو میں عطا کروں گا. روزے دار کے لیے دو خوشیاں ہیں, ایک تو افطاری کے وقت اسے خوشی نصیب ہوتی ہے, اور ایک قیامت کے دن جب وہ اللہ کی ملاقات پہ اٹھایا جائے گا, جب اللہ سے اس کی ملاقات ہوگی. یہ روزہ نیکیوں کی صورت میں اس کے پڑھنے میں ہوگا. روزے دار کے لیے جنت کا خاص ایک دروازہ ہے جس میں سے صرف روزے دار داخل ہوگا, اور جب روزے دار داخل ہو جائے گا تو اس دروازے کو ہمیشہ کے لیے بند کر دیا جائے گا. روزے دار کی شان کا کیا کہنا کہ اس کے منہ میں بو پیدا ہوتی ہے معدہ خالی رہنے کی وجہ سے, اللہ کے ہاں یہ کستوری سے بھی زیادہ پسندیدہ ہے. مبارک ہو روزہ رکھنے والے مسلمان بھائی کو, اہل ایمان میں سے, اہل توحید میں سے اس بھائی کو مبارک ہو جو اللہ کے لیے روزہ رکھتا ہے, کہ وہ ایک ایسا عمل کر رہا ہے جو اللہ کے ہاں بڑا پسندیدہ عمل ہے. بخاری و مسلم میں پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, من صام رمضان, جس نے روزہ رکھا رمضان کا دو شرطوں کے ساتھ, ایمان و احتسام, حالت ایمان ہو, مشرک نہ ہو, غیر اللہ کا پجاری نہ ہو, قبروں پہ سجدہ کرنے والا نہ ہو, قبروں کا طواف کرنے والا نہ ہو, یا علی مدد, یا رسول اللہ مدد کے نعرے لگانے والا نہ ہو, اللہ کے پیاروں کو اللہ کی عبادت میں حصہ دار بنانے والا نہ ہو, ایمان شرط ہے. وہ لا الہ الا اللہ کو سمجھتا ہو, وہ عقیدہ توحید کو مانتا ہو, وہ شرک سے اپنے آپ کو دور رکھنے والا ہو, اور نیت اس کی ثواب کا حصول ہو, جب وہ اس نیت پہ حالت ایمان میں روزہ رکھتا ہے, غفر له ما تقدم من ذنبی, اللہ اس کی زندگی کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ وہ روزے کی حقیقت کو سمجھے. روزہ کیا ہے؟ پانی حلال ہے نا, کھانا حلال ہے, آپ رک گئے ہو, کیوں؟ اللہ نے آپ کو منع کیا ہے. جب اللہ حلال کام سے منع کرے تو مسلمان رک جاتا ہے, تو جب اللہ حرام کام سے منع کرے اس سے رکنا چاہیے یا نہیں؟ یاد کر لیجئے, اگر روزے دار صرف بھوک اور پیاس کا روزہ رکھے اور اللہ کے حرام کردہ امور سے باز نہ آئے تو برباد ہے یہ مسلمان بھی. صحیح بخاری میں یہ روایت موجود ہے, پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جو شخص جھوٹ بولنے سے باز نہ آئے, جملہ سنیے کیا پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا, جو شخص جھوٹ بولنے سے باز نہ آئے, جھوٹی بات پہ عمل کرنے سے باز نہ آئے, تو اللہ کو کوئی پرواہ نہیں, یہ اپنا کھانا پینا چھوڑے یا نہ چھوڑے, اللہ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں. یعنی روزہ رکھا ہوا ہے جھوٹ بول رہا ہے, روزہ رکھا ہوا ہے غیبت کر رہا ہے, روزہ رکھا ہوا ہے چغلیاں کر رہا ہے, روزہ رکھا ہوا ہے وقت گزاری کے لیے فلمیں دیکھ رہا ہے, روزہ رکھا ہوا ہے لیکن اللہ نے جن کاموں سے روکا ہے ان سے نہیں رکتا, تو پھر اللہ کو کوئی پرواہ نہیں, یہ بھوکا رہے یا پیاسا رہے. اور سب سے بڑا جھوٹ کیا ہے کائنات میں؟ سب سے بڑا جھوٹ کائنات کا سب سے بڑا جھوٹ اللہ کی عبادت میں غیر اللہ کو شریک کرنا, شرک سب سے بڑا جھوٹ ہے. اگر کوئی روزہ رکھتا ہے لیکن لا الہ الا اللہ کو نہیں سمجھتا, روزہ رکھتا ہے وہ اللہ کے لیے سجدے کرتا ہے, پیروں کو بھی سجدے کرتا ہے, وہ اللہ کے لیے بیت اللہ کا طواف کرتا ہے, رب کی عبادت ہے, لیکن وہ درگاہوں کا بھی طواف کرتا ہے, تو اس نے کائنات کے سب سے بڑے جھوٹ سے اپنے دامن کو نہیں بچایا. وہ اللہ سے مدد مانگتا ہے, اور ان امور میں جن امور میں انسانی اختیار میں کچھ نہیں ہے, خالص اللہ کی صفات ہیں, وہی صفات غیر اللہ کو دے کر, اولیاء اور بزرگوں کو دے کر ان سے بھی ویسے ہی امیدیں لگاتا ہے, تو یہ عبادت میں شرک کر رہا ہے, یہ کائنات کا سب سے بڑا جھوٹ بول رہا ہے. اور جو جھوٹ بولے, جھوٹی بات پہ عمل کرے, اس سے باز نہ آئے, اس کے روزے رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں. بخاری و مسلم میں پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ روزہ ڈھال ہے, جب روزہ رکھو تو بے حیائی کا کلام نہ کرو, گناہ کے اعمال نہ کرو, اور اگر تمہیں کوئی گالی دے, انسان روزے دار ہے, کسی سے منہ ماری ہو گئی, غصہ آ گیا, جھگڑا ہو گیا, آپ نے اپنے آپ کو کنٹرول کیا لیکن سامنے والا آپ کو گالیاں دے رہا ہے, آپ سے لڑائی کرنا چاہ رہا ہے, تو اس کو جواب میں کہو, میں روزے دار ہوں, میں روزے سے ہوں,
तूने जो बोलना है बोल ले, तेरे जुमलों को, कड़वे कसीलों को मैं सुन के बर्दाश्त करूंगा, लेकिन मैं अपनी जुबान से गाली नहीं दूंगा। क्यों? मुझे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है। अगर कोई आपसे लड़ाई करे और आप रोजे से हैं तो जवाब में लड़ना नहीं, ईंट का जवाब पत्थर से नहीं देना, बल्कि अपने आप पे सब्र करना है, कंट्रोल करना है कि इमामुल अंबिया मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया, और जवाब में कहना है मैं रोजेदार हूं। रोजा आंखों का, कानों का, जुबान समेत तमाम अज़ा का रोजा है। सिर्फ पेट का रोजा नहीं, सिर्फ भूख प्यास के बर्दाश्त का नाम रोजा नहीं, बल्कि हर हर इंसानी जिस्म के हिस्से का रोजा है। उसको जिस अमल से अल्लाह और उसके रसूल ने मना किया है उसे रुक जाना ही रोजा है। यह तसव्वुर दुरुस्त नहीं है कि रमजान की रातें और मेरे घर के अंदर टीवी चलता रहे और मैं समझता हूं मैं रोजेदार हूं। आपकी आंखों को जो आप देख रहे हो अल्लाह ने इससे मना नहीं किया, आप जो सुन रहे हो अल्लाह ने इसको सुनने से मना नहीं किया। पूरे जिस्म का रोजा है, एक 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 अमल जिसको अल्लाह और उसके रसूल ने हराम करार दिया है उससे अपने दामन को बचाइए। और अगर आप हकीकी तौर पे उससे बचते हैं तो समझ लीजिए आपने रोजा रखा है। और अगर सिर्फ भूख और प्यास ही बर्दाश्त की है, बाकी किसी काम को देखते हुए न झूठ बोलते हुए शर्म आती है, न झूठी बातें फैलाते हुए शर्म आती है, न भाइयों की गीबत चुगलिए करते हुए मुझे कोई टेंशन होती है, ना अल्लाह के हराम करदा अमूर के अपना वक्त गुजारी में मुझे कुछ कोई परेशानी, कोई गम, कोई दुख लाहक होता है, तो समझ लीजिए कि फिर मैंने लोगों को दिखाने के लिए रोजा रखा है। रमजान के अय्याम में, रमजान की रातों में एक बहुत बड़ा अमल वो रात को अल्लाह के लिए क़याम करना, अल्लाह के लिए नमाज पढ़ना, अल्लाह के लिए अपनी रातों को जगाना। किस काम में? इबादत में, क़याम में, नमाज में, सजदे में, रुकू में। ये बड़ी अजीम इबादत है। बुखारी और मुस्लिम में प्यारे हबीब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मन कौम रमजान है, जो रमजान में क़याम करे, शर्तें वही दो जो सयाम के साथ थी वही क़याम के साथ है। मोमिन हो, मुशरिक का कोई अमल अल्लाह कबूल नहीं करता। वो तरावियां पढ़े, वो शबीने पढ़े, वो नफल पढ़े, वो नवामिल पढ़े, अकीदे में शिर्क है, बर्बाद है इसका हर अमल। प्यारे हबीब फरमाते हैं जो रमजान में क़याम करे ईमान और सवाब की नियत से अल्लाह इसकी जिंदगी के गुनाहों को माफ फरमा देता है। और अहले ईमान का तज़किरा कुरान कैसे करता है? वइबादुर रहमान अल्लज़ीना यमशूना अलल अर्ज़ हौना, अल्लाह के बंदे जो जमीन पे बड़ी नरमी से चलते हैं, जमीन पे अकड़ कर अल्लाह के नेक बंदे इबादुर रहमान नहीं चला करते, वो बड़े धीमे होकर चलते हैं, उनके मिजाज के अंदर बड़ा धीमापन होता है। और जो अकड़ के, गर्दन अकड़ा के, गर्दन में सरिया डाल के किसी गरीब को देखे तो उसके साथ कंधा टकरा के, मोड़ा मार के, और ये समझे कि बस मैं हूं, मैं आऊं तो रास्ता खाली होना चाहिए, मेरे सामने कोई और ना हो, तो क्या उसका शुमार अल्लाह अपने बंदों में कर रहा है? अल्लाह के बंदों की तो सिफत ये है वो जमीन पे चलते हैं बड़े नरम। वो दूसरे मुसलमान को देखते हैं तो उसको अपने आप से हकीर नहीं समझते, बल्कि अपने से अफजल समझते हैं कि हो सकता है इसकी अल्लाह के दरबार में कोई ऐसी नेकी कबूल हो चुकी हो जिसने जन्नत में मुझसे आला मकाम का हकदार बना दिया हो। वो अपने मुसलमान भाइयों के साथ नरमी करने वाले, जमीन पे नरम चलने वाले। मैं इसकी मिसाल देता हूं आपको, जब दिल में ईमान आता है तो इंसान के जिस्म के अंदर अपने आप झुकाव आ जाता है, ठहराव आ जाता है। आपने देखा है फलदार दरख्तों को, आम का सीज़न है आजकल, आम के बूटे देखे हैं आपने? जब दरख्त को आम लग जाता है उसकी टहनियाँ कैसे झुक जाती हैं? क्यों? फल लग गया है। जब मुसलमान को ईमान का फल मिल जाता है, ईमान के जायके को चख लेता है, वो झुक जाता है। हर मुसलमान को अदब से मिलता है, हर इंसान के साथ प्यार से बोलता है, उस पर अक्खड़ मिजाजी, लड़ाई, झगड़ा ये ख़त्म हो जाता है। और वो दरख्त जिसको फल नहीं लगा, आपने कभी उसको भी देखा होगा, सफ़ेदे का दरख्त देखा है? इंडिया पाकिस्तान में एक दरख्त होता है सफ़ेदा, उस पर फल लगता है सफ़ेदे पे? नहीं लगता। वो झुका हुआ होता है या सीधा टोंड मोड ऊपर को जाता है, उसके अंदर अकड़ाव है, क्यों? फल नहीं लगा। जिसको ईमान का जायका मिल जाता है वो अपने मुसलमान भाइयों के लिए बिक जाता है।
हो हल्का यारा तो बरेशम की तरह नरम, रस्म हक को बातिल हो तो फौलाद है मोमिन। मोमिन होंगे तो प्यार करने वाले, मोहब्बत करने वाले, आराम से चलने वाले, और अगर टाकरा किसी काफिर से होगा, ईमान और कुफर का मारता होगा, तो ये कुफार के सामने फौलाद से ज्यादा सख्त होने वाले। वइजा खातबहुमुल जाहिलून कालू सलामा, अहले ईमान का जिक्र मालिक कैसे फरमा रहा है, जब इनका मुकालमा जाहिलों से हो जाए, कोई उसे गाली दे तो जवाब में वो गाली नहीं दिया करता, कोई इस पे तंस करे वो जवाब में वो जुबान इस्तेमाल नहीं करता, बल्कि उसे सलामती का वादा लगा के उसके पास से कन्नी कतरा के निकल जाता है। एक शख्स ने मुझे इंडिया से फ़ोन किया और खूब गालियाँ दी, जितना वो बेचारा गालियाँ दे सकता उसने दे ली। मैं खामोशी से सुनता रहा, कब्र परस्त था कोई, कलमा पढ़ने के बावजूद तौहीद के नूर से दूर बेचारे जाहिल मौलवियों के चंगल में फंसे हुए। तो जब उसने एक दो मिनट का गुस्सा निकाल लिया, गालियाँ दे ली, मैंने जवाब में कोई गाली ना दी, तो मुझे कहने लगा तेरे मुंह में जुबान नहीं है क्या, तू क्यों नहीं भौंकता। तो मैंने कहा प्यारे भाई मेरी मुंह में जुबान है, जैसे आपने गालियाँ दी मुझे भी अल्लाह ने जुबान दी है, लेकिन मैंने जिस नबी का कलमा पढ़ा है उसने मुझे ये जुबान इस्तेमाल करने से मना किया है। तुमने जिस पीर साहब की बैत की है, हो सकता है वो पीर साहब तुम्हें सिर्फ गालियाँ ही सिखाते हों। अगर टकराव कहीं जाहिल से हो जाए, बेइलम से हो जाए, अखड़ मिजाज से हो जाए, तो उसके लाजमी नहीं है हर बात का जवाब दिया जाए, हर पत्थर पे उसको ईंट मारी जाए, हर ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाए, नहीं, बल्कि खामोशी इख्तियार कीजिए, और जब समझते हैं कि ये दूर है दीन से, ये दूर है कुरान के नूर से, तो उसके पास से कन्नी कतरा के निकल जाए। वल्लज़ीन यबीतून लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, अल्लाह के प्यारे बंदे वो हुआ करते हैं जो अपनी रातों को रुकू और सजदे में गुजारते हैं। اللهم اجعلنا منهم ومعاهم وفيهم, अल्लाह हमें भी उन शामिल फरमा दे जिनकी रातें अल्लाह के लिए रुकू करते हुए, अल्लाह के लिए सजदा करते हुए, अल्लाह के लिए नमाज पढ़ते हुए गुजरती हो। अल्लाह के लिए सोचिए, और सबसे पहले अल्लाह कहने वाले को सोचने की तौफीक अता फरमाए, मैं अपनी रात का हिसाब तो लगाऊँ, मेरी रात कैसे गुजरती है। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु वर्दा फारूक आज़म को कहते हैं, नसीहत करते हैं जिंदगी के आखिरी लम्हात में, उमर रात में अल्लाह का हक है, जिसको दिन में कबूल नहीं किया जाता वो हक रात को ही अदा किया जाता है, क्या कभी मैंने रात का एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटे मुसल्ले पे नमाज पढ़ते हुए गुजारे, क्या कभी रात के अंधेरों में मेरी आंखों से आंसू गिरे, क्या रात के अंधेरों में मैंने अपने दिन की रोशनी के गुनाहों को याद किया, क्या रात के अंधेरों में मैंने अपने रब को पुकारा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आपके सहाबी आते हैं, आप उन्हें कहते हैं मांग क्या मांगता है, वो कहता है जन्नत में आपका साथ चाहिए, तो आप उसको क्या कहते हैं, कसरत सजूद से मेरी मदद कर, नफल ज्यादा पढ़। और रात की नमाज ये वो अजीम अमल है, प्यारे हबीब अलैहि सलातु वसलाम फरमाते हैं मिस्कीनों को खाना खिलाना, सलाम फैलाना, सलाम अलैकुम कहना, और जब लोग सो रहे हों उस वक़्त अपने रब के लिए नमाज पढ़ना, ये वो प्यारे आमाल है जो ये आमाल अदा करता है वो क़्यामत के दिन सलामती के साथ अल्लाह की जन्नतों में दाखिल हो जाएंगे। सैयद आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि प्यारे हबीब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात की नमाज कभी ना छोड़ते, कभी तरक ना करते, बीमारी की हालत में भी ना छोड़ते, थकावट की हालत में भी ना छोड़ते। अगर आप में क़याम करने की ताकत ना होती तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ कर तहज्जुद की नमाज अदा करते। सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतने लंबे क़याम से आपके कदम मुबारक सूज जाते हैं, आप इतनी मेहनत क्यों करते हैं, आपके जिम्मे तो कोई गुनाह नहीं है, आप तो मासूम अनिल खता है, अगले पिछले बाप है, फिर इतनी मेहनत। लोगों जो जिनकी कैफियत ये है कि वो मासूम है उनके सारे गुनाह माफ है, उनकी कैफियत ये है कि सैयदा कायनात फरमा रही है कदम सूज रहे हैं, मैं पूछ रही हूं इतनी मेहनत क्यों करते हो। जवाब में फरमाते हैं आयशा, जिस अल्लाह ने मुझ पे इतना करम किया है क्या मैं उस अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं।
ये तो प्यारे हबीब शुक्राने के तौर पे सब कुछ कर रहे। मेरी और आपकी जिंदगी तो गुनाहों में डूबी हुई है, खताओं से भरी हुई है, अंधेरे ही अंधेरे हैं गुनाहों के। क्या हमें भी कभी ये ख्याल आया कि अपने गुनाहों को मैं अल्लाह के दरबार में पेश करके, तस्लीम करके, शर्मिंदा होके, आइंदा ना करने का अहद करके अल्लाह से दरख्वास्त करूं कि अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु वर्दा रात को क़याम करते और जब आधी रात गुजर जाती और फिर अपने घर वालों को उठाने लग जाते। ये अहले ईमान का घर है, ये मोमिन का घर है, ये मोमिन के घर का नमूना है जो सैयदना उमर पेश कर रहे हैं। आधी रात गुजर जाती, अपने घर वालों को उठाते और कुरान हकीम की आयत आपकी जुबान पर होती, वअमुर अहलका बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा, अपने घर वालों को नमाज का हुक्म दो, ताकीद करो, खुद भी इस अमल में जमे रहो, अपने घर वालों को नमाज का हुक्म दो। क्या कभी मैंने अपने घर वालों को फोन करके उनकी कैफियत, उनकी हालत पूछते हुए ये पूछा कि जोजा मोहतरबा नमाज पांच वक्त की पढ़ती हो या डंडी मारती हो? कभी ये तौफीक मुझे भी हुई? बेटा बीमार हो तो हम सारे परेशान हो जाते हैं, अपने बच्चों को फोन करते हैं, पैसे भेजते हैं दवाइयों के लिए, अपने दोस्तों को कहते हैं, कभी किसी को कहते हैं, लेकिन कभी मुझे ये तौफीक हुई मैं उनसे ये पूछूं कि क्या मेरा बेटा पांच वक्त नमाज पढ़ता है? मेरी बीवी नमाज पढ़ती है? मेरी बेटियां नमाज पढ़ती है? कुरान हकीम की आयत फारूक आजम की प्यारी मुबारक जुबान पर है, अपने घर वालों को उठा रहे हैं और कुरान हकीम की आयत की तलावत फरमा रहे हैं, अपने घर वालों को नमाज का हुक्म दो और खुद भी इस नमाज पे कायम रहो। ला नसअलुक रिज़्क़ा, इस दावत के बदले में अल्लाह की तरफ बुलाने वाले वो रिज़्क़ का सवाल नहीं किया करते। मालिक फरमाता है हम तुमसे रिज़्क़ का सवाल नहीं करते, बल्कि तुम्हें भी रिज़्क़ हम देते हैं, तुम्हारा रिज़्क भी हमारे हाथ में है। और आखिरत में बोल बाला तो सिर्फ परहेजगार का ही होगा। उमर इब्ने खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु कुरान हकीम की ये आयत पढ़ते, अमन हुआ कानितुन आना अल-लैल साजिदन व क़ाइमा, भला वो शख्स जो रातों को जागता है, रात के औकात में सजदे और रुकू की हालत में इबादत करता है, यहज़रुल आखिरा वयर्जू रहमत रब्बी, आखिरत से डरता है, अपने रब की रहमत की उम्मीद रखता है। ये कितना खुश नसीब है, ये कितना मुबारक इंसान है, ये कितना अजीम इंसान है जो रातों को फिल्में देखने में नहीं गुजारता, डिश एंटीने के सामने नहीं गुजारता, इंटरनेट की गंदी वेबसाइटों को तलाश करते हुए ना महरम लड़कियों से चैटिंग करते हुए नहीं गुजारता, फेसबुक पे औरतों से दोस्ती करते हुए अपना वक्त का ज़ाया नहीं करता, बल्कि इसकी रात कैसे गुजरती है? रुकू की हालत में, सजदे की हालत में इसकी रात कैसे गुजरती है? ये रुकू और सजदा करने वाला, ये अल्लाह की मुलाकात के दिन के खौफ को अपने दिल में बसाने वाला और आखिरत के दिन अल्लाह की रहमत की उम्मीद अपने दिल में जगाने वाला। अमीरुल मोमिनीन सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु वर्दा कसरत से रात को नमाज पढ़ते और उन नमाजों में कसरत से कुरान की तलावत करते। अलकबा कहते हैं मैंने रात अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु वर्दा के साथ गुजारी, वो रात के पहले हिस्से में ही नमाज पढ़नी, नफल पढ़ने शुरू कर दिए और जब फजर का वक़्त करीब हुआ उस वक़्त उन्होंने वितर की नमाज अदा की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आइए कितनी आसानी, ये तो सलफ़ सालेहीन के वो आमाल थे जो हमारे लिए आइडियल और नमूना, लेकिन कुर्बान जाए प्यारे हबीब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई शरीयत की रहमतों पर, कितना मेहरबान, कितना प्यारा फरमान है मुस्तफ़ा अलैहि सलाम का और कितना बड़ा नेकी का खजाना प्यारे हबीब इस एक फरमान के जरिए हमें अता फरमा रहे। आप अलैहि सलाम ने फरमाया जो इमाम के साथ क़याम शुरू करे, हमारे यहाँ तरावी की नमाज होती है ना, आपने फरमाया जो इमाम के साथ क़याम का आगाज करे यहाँ तक कि इमाम के साथ ही ख़त्म करे, उसे छोड़े ना, इमाम के साथ शुरू करे और आखिरी रकअत तक इमाम के साथ ख़त्म करे, उसके लिए अल्लाह रात भर के क़याम का सवाब लिख देता है। इंडिया पाकिस्तान में तो पूरा पूरा पारा पढ़ते हैं खुर्रा और हुफाज़, यहाँ तो
आधा पारा भी मुश्किल से पढ़ा जाता है, और हम में से कितने हैं जो ईशा पढ़ के भाग जाते हैं और तरावी की नमाज में इमाम साहब के साथ नहीं होते। मैंने ये काम करना है, मैंने ये काम करना है, मैंने ये, और शैतान उस मौके पे याद करवा करवा के आपके दिल में छुपे हुए काम, अरे छोड़ तरावी को, पहले वो काम कर ले, दुकान बंद हो जाएगी, वो ये हो जाएगा, वो वहाँ चला जाएगा। थोड़ी सी देर की, आधे घंटे पौने घंटे की ये इबादत, हम इसको छोड़ के दुनिया के अशगाल में लग जाते हैं। और प्यारे हबीब क्या फरमाते हैं, जिसने क़याम रात का ईमान के साथ शुरू किया, ईमान के साथ खत्म किया, अल्लाह के हाँ, इसके लिए पूरी रात का क़याम लिख दिया जाता है। रमज़ान के इस मुबारक महीने में सदका करना, माल अल्लाह के लिए खर्च करना, वो अजीम इबादत है, वो अजीम अमल है कि खुद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत सखी, अल्लाह के राह में खर्च करने वाले। लेकिन आपकी रमजान की कैफियत क्या होगी, जिस तरह तेज आंधी चलती है, तेज हवा आती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे भी ज्यादा तेज रमजान के अंदर सखावत किया करते थे। अल्लाह के नाम पे तकसीम करना, यतीमों, बेवाओं, मिस्कीनों, फकीरों, उनके ऊपर खर्च करना, अल्लाह के नाम पर माल देना, प्यारे हबीब आम दिनों में भी सखी और जवाब थे, लेकिन रमजान के अंदर तो तेज अंधेरी से ज्यादा मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सखावत किया करते थे। प्यारे हबीब अलैहि सलाम का फरमान तिर्मिज़ी में मौजूद है, आप फरमाते हैं बेहतरीन सदका, बेहतरीन सदका वो है जो रमज़ान में किया जाए। हर अमल का अल्लाह रमज़ान में सवाब बढ़ा देता है, तो जब माल भी अल्लाह के नाम पर रमज़ान में निकाला जाएगा तो अल्लाह उसका अजर भी। यहाँ ये ना समझिए कि ये सदके का हुक्म तो सिर्फ बड़े बड़े ताजरों को, बड़े बड़े मालदारों को है। इंसान अपनी ताकत के मुताबिक अल्लाह के राह में खर्च करे, आपके दिल की कैफियत को अल्लाह जानता है। आप जितना माल दोगे, आपकी नीयत क्या है, आपकी कैफियत क्या है, आपके नज़दीक वो थोड़ा हो सकता है, और अगर उसमें खलूस हुआ वो थोड़ा आपको बड़े बड़े ताजरों के पैसों से ज़्यादा अजर दिलवा सकता है। एक रिवायत में आता है कि एक शख्स ने 1,00,000 दिनार अल्लाह के राह में दिए, दूसरे शख्स ने 1 दिनार या 1 दिरहम अल्लाह के रास्ते में दिया। अल्लाह ताला ने जो सवाब 1 दिरहम वाले को दिया वो लाख वाले को नहीं दिया, जो 1 दिरहम वाले को सवाब मिला वो लाख वाले को नहीं मिला। सहाबा ने पूछा ये कैसे, उसकी कितनी बड़ी तादाद पैसों की, और इसने तो सिर्फ एक दिनार एक रियाल समझ लीजिए। फरमाया जिसने 1,00,000 दिया वो करोड़ों का मालिक था। अल्लाह के यहाँ क्वालिटी चलती है, क्वांटिटी नहीं चलती, कसरत नहीं चलती, इखलास चलता है, नीयतों को अल्लाह देखता है। जिसने 1,00,000 दिया वो करोड़ों का मालिक था, और जिसने 1 दिया वो सिर्फ 2 का मालिक था, तो उसने तो आधी प्रॉपर्टी अल्लाह को दे दी ना। अल्लाह नीयत देखता है। आप अपने इलाके में देखिए कौन यतीम है, कौन बेवा है, कौन मिस्कीन है, कौन मोहताज है। आपकी जेब 10 रियाल की इजाजत देती है, 100 रियाल की इजाजत देती है, जितनी आपकी जेब इजाजत देती है उतनी अल्लाह के राह में खर्च कर दीजिए। आपकी कैफियत को, आपकी नीयत को, आपके माल को, आपकी प्रॉपर्टी की सारी कैफियत जानने वाला कौन? अल्लाह। अल्लाह उसका अजर अपनी रहमत से अता फरमाएगा। उमर इब्ने खत्ताब फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे माल तलब किया, सदका तलब किया। मैंने दिल में ख्याल आया कि आज मैं अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु वर्दा उनसे जीत जाऊंगा। मैंने सारे घर का माल इकट्ठा किया, माल इकट्ठे करके उसके 2 हिस्से बनाए। एक हिस्सा मैंने घर वालों को दे दिया और एक हिस्सा मैंने जाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में ढेर फरमा दिया। अल्लाह के नबी ये लेकर आया हूँ, और मैं दिल में खुश हो रहा हूँ कि आज मैं अबू बकर से ज़रूर जीतूँगा। अल्लाह के प्यारे हबीब ने पूछा उमर क्या लाए हो, का घर में जो कुछ था आधा आपके लिए, आपके हुक्म पे अल्लाह के लिए कुर्बान किया, आधा मैंने अपने बच्चों के लिए छोड़ दिया। देखा थोड़ी देर में सिद्दीक अकबर भी सामान लेकर आ गए। पूछा प्यारे हबीब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर क्या लाए हो, का या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर के घर में जो कुछ था सारा उठा के ले आए। अबू बकर
بچوں کے لیے کیا چھوڑ کر آئے ہو, گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ کر آئے ہیں؟ کہا یا رسول اللہ, گھر میں جتنا مال تھا وہ آپ کے قدموں میں ڈھیر ہے, ابو بکر کے گھر میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت باقی ہے. فاروق اعظم کہتے ہیں میں نے دل میں عہد کیا آج کے بعد کبھی ابو بکر سے مقابلہ ہی نہیں کرنا, میں نہیں جیت سکتا, میں مقابلہ نہیں کروں گا. اس روایت کے اندر بھی سیدنا فاروق اعظم اور سیدنا ابو بکر رضی اللہ عنہما ان کے آدھے اور پورے سامان کا ذکر ہے, لیکن اس کی کوانٹیٹی کا ذکر نہیں ہے کہ آدھا لانے کے باوجود فاروق اعظم کا سامان ان کے سارے سے زیادہ تو نہیں تھا, یہ ذکر نہیں ہے. جو آپ طاقت رکھتے ہو, جو آپ کی ملکیت ہے, جو آپ کے پاس ہے, اس میں سے جتنا اللہ نے آپ کو دیا ہے اپنی استطاعت کے مطابق اللہ کے لیے نکالیے. یہ رمضان کا مہینہ جہاں عام نیکیے باقی نیکیے بہت اجر و ثواب کا پیغام لے کر آتی ہیں, تو صدقے کی نیکی بھی بہت عظیم نیکی ہے. سیدنا طلحہ بن عبید اللہ اپنے گھر میں ایک دن پریشان داخل ہوئے, بیوی نے کہا بڑے پریشان لگ رہے ہیں. کہا ہاں میرے اوپر پریشانی غالب ہے, اللہ وہ ایمان کی رمق ہمارے دلوں میں بھی اجاگر فرما دے. بیوی پوچھتی ہے آپ کی پریشانی کا سبب کیا ہے؟ کہا میری پریشانی کا سبب یہ ہے کہ پیسہ میرے پاس بہت اکٹھا ہو گیا, مال میرا بہت اکٹھا ہو گیا, مال کی کثرت کی وجہ سے میں پریشان ہوں. ہماری پریشانی کیا ہوتی ہے؟ مولوی نال بیاہ ہو گیا, تھوڑے جے پیسے لے کے آتا ہے. کیا بہتر ہوتا میں کسی دنیا دار سے میری شادی ہوتی, کسی ڈاکٹر سے شادی ہوتی, کسی مالدار سے شادی ہوتی. ہم دنیا کے کم پڑ جانے پر پریشان ہوتے ہیں, اور یہاں ہمارے اکابر کی کیا کیفیت ہے؟ وہ پریشان ہے کہ مال میرے پاس بہت زیادہ ہے. نیک بیوی جواب میں کہتی ہے اس میں پریشانی والی کیا بات ہے, اللہ کے نام میں خرچ کر دیجئے. تو سیدنا طلحہ بیٹھے اور وہ سارا مال اللہ کے نام پہ بانٹنا شروع کر دیا, اور سارا کا سارا مال اللہ کے نام پہ بانٹ دیا. پوچھنے والے نے کہا طلحہ کے پاس اس دن مال کتنا تھا؟ کہا اس کے پاس 400,000 دینار تھے یا درہم تھے, 400,000, اور وہ سارا کا سارا اللہ کے راستے میں تقسیم کر دیا. سیدنا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ ورضا, پیارے حبیب کے وہ صحابی جو اللہ کے نام پر خرچ کرتے. روایت میں آتا ہے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ مدینہ کی زمین پہ دھمک سنتی ہے, پوچھتی ہے یہ آواز کیسی ہے؟ کہا آج عبد الرحمن کا بہت بڑا تجارتی قافلہ مدینہ میں داخل ہوا ہے, یہ اس کے اونٹوں کی پیر و قدموں کی آہٹ ہے. آپ نے فرمایا عبد الرحمن کا اس دن کیا حال ہوگا جس دن وہ اٹھکیلیاں کرتا ہوا, چھلانگے مارتا ہوا, ہنستا مسکراتا ہوا اللہ کی جنت میں داخل ہوگا. سننے والے نے یہ پیغام سیدنا عبد الرحمن تک پہنچایا. وہ قافلہ چھوڑتے ہیں, سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آتے ہیں, پوچھتے ہیں ماں آپ نے یہ جملے رسول اللہ سے سنے ہیں؟ کہا ہاں میں نے تیرے رسول سے سنا صلی اللہ علیہ وسلم, وہ فرما رہے تھے عبد الرحمن کا اس دن کیا حال ہوگا جس دن وہ ہنستا ہوا, اٹکیلیے کرتا ہوا, مسکراتا ہوا, دوڑتا ہوا اللہ کی جنت میں داخل ہوگا. او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. یہ سن کر آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے اور کہتے ہیں ماں اے مومنوں کی ماں یاد رکھنا اور گواہ بن جانا اس عظیم خوشخبری کے شکرانے کے طور پہ میں نے یہ پورا قافلہ اللہ کے نام پہ وقف کر دیا ہے. اس رمضان کے مہینے میں یہ عمل اور زیادہ اجر و ثواب والا ہے. اسی طرح نیک اعمال میں سے کھانا کھلانا مسلمان بھائیوں کو, مجبور لوگوں کو, یتیموں, مسکینوں, بیواؤں, ان کا جن کی ہاتھ بند ہیں, جن کا گزارا مشکل سے چلتا ہے, آپ بہتر جانتے ہیں اپنے اقربا میں, اپنے رشتہ داروں میں, اور اگر غریب, فقیر, مسکین, محتاج رشتہ دار ہو تو اس کو کھانا کھلانے میں آپ کو دو اجر ملیں گے, صلہ رحمی کا بھی اجر ملے گا اور کھانا کھلانے کا بھی اجر ملے گا. قرآن حکیم ہمیں درس دیتا ہے, اہل ایمان کی کیفیت بیان کرتا ہے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. اہل ایمان اللہ کی محبت میں کھانا کھلاتے ہیں مسکینوں کو, یتیموں کو, قیدیوں کو, ان کو کھانا کھلاتے ہیں, اور کہتے کیا ہے
किस नियत से खिलाते हैं? इन्नमा नुतईमुकुम लिवजहिल्लाह, हम जो तुम्हें खाना खिला रहे हैं ना वो शुक्रिये के लिए, ना वाह वाह और बल्ले बल्ले के लिए, ना मशहूरी के लिए, ना लोगों में चर्चे के लिए, हम तुम्हें ये खाना खिला रहे हैं कि हमारे इस अमल को देख के हमारा अल्लाह हमसे राजी हो जाए। हम तो अल्लाह को राजी करने के लिए अपने करीबियों को, अजीजों को, रिश्तेदारों को, गरीबों को, फकीरों को, यतीमों को, हाजतमंदों को खाना खिलाते हैं। ला नुरीदु मिनकुम जज़ाअन वला शुकूरा, ना तो तुमसे तारीफ की हमें जरूरत है, ना शुक्रिया की उम्मीद रखते हैं, ना इसके किसी बदले की उम्मीद रखते हैं, ना उस पर नहीं खिला रहे कि आज तुम्हें खिलाएंगे। फैमिलियों में यही होता है ना, आज हमारी दावत हुई, कल हमें उनकी करनी पड़ेगी, आज हम उनके घर गए, कल को वो हमारे घर आएंगे, ये तो बदले का बदला है। मोमिन तो मोहताज दीनदारों पर, अपने रिश्तेदारों पर, कमज़ोरों पर जब ये अमल करता है, उनको खाना खिलाता है, उन्हें पेट भर के सुलाता है, तो ये बदले की उम्मीद नहीं रखता, ना लोगों में चर्चे की उम्मीद रखता है, ना शुक्रिया की उम्मीद रखता है कि बाद में ये हमारी तारीफ करेंगे, जहां हमें देखेंगे झुक कर सलाम किया करेंगे, बल्कि उसका ये सारा अमल अल्लाह को राजी करने के लिए होता है। इन्ना नखाफु मिन रब्बिना यौमन अबूसन कमतरीरा, हम तो डरते हैं अपने अल्लाह से तंगी और सख्ती वाले दिन से कि आज हम इन कमजोरों पे अपना माल खर्च करें, इनके पेट भर कर इन्हें सुलाएं, ताकि जब तंगी और सख्ती वाला दिन आएगा अल्लाह हमारी इस नेकी को कबूल करके उस दिन की सख्तियों से अल्लाह हमें बचा दे। फवकाहुमुल्लाहु शर्र ज़ालिकल यौम वलक्काहुम नज़रतन वसुरूरा, बस उन्हें अल्लाह ने उस दिन की बुराई से बचा लिया जिन्होंने इस दुनिया में गरीबों, यतीमों, मिस्कीनों, अजीजों का ख्याल रखा अल्लाह की रज़ा के लिए। अल्लाह फरमाता है फिर उनको क़यामत के दिन अल्लाह ने उस दिन की बुराई से बचा लिया और इन्हें ताजगी और खुशकी और खुशहाली अता फरमा दी। ताजगी, खुशी, खुशहाली उसके दरवाजे उनके लिए खोल दिए। वजज़ाहुम बिमा सबरू जन्नतन व हरीरा, अल्लाह ने उसके बदले में उन्हें दिया क्या, इनके सब्र के बदले में जन्नतें अता की, उनको रेशमी लिबास अता फरमाए जो अपने मुसलमान भाइयों के साथ ये माजरा करे। आप जानते हैं अपने इलाके को, उसको तलाश कीजिए, इस रमजान के मुबारक महीने में कुछ ना कुछ उनके मुंह में लुकमा डालने की कोशिश कीजिए, हो सकता है आपका ये अमल क़यामत की सख्तियों वाले दिन आपके लिए साए का सबब बन जाए। सलफ सालहीन खाना खिलाने में बहुत हरीस थे, इसको बाकी इबादात के मुकाबले में हमेशा मुकद्दम रखते थे, इसका ख्याल ज्यादा रखा जाता था। तिर्मिज़ी में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान है, जो मोमिन दूसरे मोमिन भाई को, ख्याल कीजिएगा प्यारे हबीब का आवाज़ा सुनिएगा, जो मोमिन अपने दूसरे मोमिन भाई को भूख की हालत में खाना खिलाए, कहीं सैलाब आ गया है, कहीं जलजला आ गया है, कहीं मुसीबत आ गई है, किसी घर का रोजगार चलाने वाला आदमी मर गया है, वो यतीम बेवा हो गए हैं, भूखे हैं, आपको पता है इनके घर में भूख है, प्यारे हबीब अलैहि सलाम फरमा रहे जो मोमिन हालत भूख में अपने मोमिन भाई को खाना खिलाता है, अल्लाह इसके बदले में उसको जन्नत के फल खिलाता है। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम व माअहुम व फीहिम, अल्लाह हमें भी उन खुश नसीबों में शामिल फरमा दे जो अहले ईमान, अहले तौहीद भाइयों के पेट में खाना पहुंचाने का सबब बने, ये अमल करें और अजर कितना अजीम है, मालिक उनको जन्नत के फल खिलाता है। और जो किसी मोमिन मुसलमान भाई को पानी पिलाता है, अल्लाह उसको क़यामत के दिन जन्नत के चश्मों से पानी पिलाएगा। किसी मोमिन भाई को, अरे मोमिन भाई तो बहुत बड़ी हस्ती है, हदीस में आता है एक फाहिशा औरत जा रही थी जिसने कुत्ते को देखा जो कुएं के करीब गीली मट्टी को चाट रहा था, उसने अपने दुपट्टे से अपने मोजे को बांधा, कुएं में उतारा, पानी भर के उसके सामने रख दिया। वो एक जानवर, और जानवर भी नजिस जानवर, लेकिन अल्लाह की मखलूक तो है ना, उसने पानी पिया, दुम हिलाता हुआ चला गया, अल्लाह ने इसकी जिंदगी के सारे गुनाहों को माफ करके इसको जन्नत अता कर। और जो मोमिन की प्यास बुझाए,
जो मोमिन को पानी पिलाए, आपको पता हो फला इलाके में मुसलमानों के पास पानी में तंगी है, कुआं खुदवा दीजिए, नलका लगवा दीजिए, पानी का बंदोबस्त कर दीजिए। जो मोमिन भाई को प्यास में पानी पिलाएगा वो जन्नत के चश्मों से पानी पिएगा। सलफ सालहीन में से बात का ये कौल भी है कि मुझे अपने 10 भाइयों को खाना खिलाना, 10 मुसलमान भूखे भाइयों को खाना खिलाना औलाद इस्माइल में से 10 गुलामों को आजाद करने से ज्यादा पसंद है। हमारी कैफियत तो बिल्कुल बदल चुकी है। घर के अंदर गोश्त भुना जा रहा है, घर के अंदर बेहतरीन डिशें तैयार हो रही हैं, हमें नहीं पता हमारे पड़ोसी किस हाल में सोए हुए हैं। हर बंदा अपनी जिंदगी में मगन है, अहले ईमान की खबर नहीं है। और यहां बाब आइमा का यह कौल भी है कि 10 मुसलमानों को भूख में खाना खिलाना औलाद इस्माइल में से 10 गुलामों को आजाद करवाने से ज्यादा अजीज है। सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने उमर, मालिक बिन दीनार, अहमद इब्ने हंबल रहिमहुमुल्लाह, इनके बारे में आता है कि ये अपनी अफतारी का सामान, अपनी अफतारी का सामान लोगों में बांट दिया करते थे, हालांकि ये खुद भी रोजे से होते थे, अपना माल दूसरों पे सदका कर देते। इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हुमा निकलते यतीमों मिस्कीनों के साथ बैठकर अफतारी करते। हम तो किसी को अफतारी दे भी दें, कोई गरीब, कोई बेचारा, कोई झाड़ू देने वाला, कोई सफाई करने वाला, कोई नौकर टाइप आदमी मुसलमान, उसको एक सुफरे में रखे, उठे जग भैया, उठे जग भैया, यहाँ ये चौधरी साहब बैठे, ये शाह साहब बैठे, शेख साहब बैठे, बड़े लोग बैठे, उसको एक प्लेट में रखे कोने में बिठा देते हैं, जूतियों के पास बिठा देते हैं। इब्ने उमर सहाबी रसूल, अमीर मोमिनीन के बेटे, खुद निकलते तलाश में यतीमों बेसहारों मिस्कीनों को तलाश करते, उनके साथ बैठ के इफ्तारी करते। रज़ी अल्लाहु अन्हुमा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनिए, और उस फरमान से पहले ये बात याद रखिए, ये खाना खिलाना, ये सलाम करना, आप इसमें मोहब्बत बढ़ाने का एक जरिया है। और प्यारे हबीब अलैहि सलाम का फरमान क्या है, तुम हरगिज जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते जब तक मोमिन ना बन जाओ, तुम हरगिज मोमिन नहीं बन सकते जब तक आप इसमें मोहब्बत ना करने लग जाओ। तो अपने भाइयों को अल्लाह की रजा के लिए खाना खिलाना, ये दिलों में मोहब्बत पैदा करने का एक जरिया है। इसी तरह अफतारी करवाना बहुत बड़ा अमल है। प्यारे हबीब अलैहि सलाम ने फरमाया, जो रोजेदार की अफतारी करवाए इसको उतना ही अजर मिलता है जितना रोजेदार को मिलता है, और रोजेदार के अजर में भी कोई कमी नहीं होती। यहां पर बात कहते हैं जी, ये जो खेमे लगते हैं सऊदी अरब में, अल्लाह जजाए खैर दे यहां के जिम्मेदारान को, वजारा शऊन इस्लामिया को, मकातिब दावा को, उलमा को, हुकाम को, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे और उनसे मजीद खैर के आमाल ले, तौहीद की दावत को फैलाने का सबब बनाए, मुसलमानों की मदद करने वाले बनाए। वो कहते हैं जी, ये जो खेमे लगे हुए हैं ये हमारे लिए नहीं है। नहीं प्यारे भाई, ये मुसलमान भाई आपके लिए इफ्तारी का इंतजाम करते हैं। मैं आपको एक तरीका बताता हूँ, आप अपनी इफ्तारी यहाँ कर लीजिए, कुछ लोग इनको छोड़ के अपने कमरों में इफ्तारी करते, आप अपनी इफ्तारी इन खैमों में कर लीजिए। आपने अपने रमज़ान पैकेज के लिए मिसाल के तौर पर 300 रियाल निकाले हुए, आप ये 300 रियाल इंडिया भेज दीजिए, ये 300 रियाल अपने वाले पाकिस्तान भेज दीजिए, अपने मुल्कों में, अपने शहरों में, और वहाँ पे गरीबों, यतीमों, बेवाओं, मिस्कीनों की अफतारी करवा दीजिए, जिस तरह यहाँ आपकी करवा रहे हैं। आपके अजर में यहाँ वाले लोग शामिल हो जाएंगे और आप उन गरीबों के अजर में शामिल हो जाओगे। ये अफतारी करवाना कितना बड़ा अमल है। प्यारे हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम का एक फरमान गौर से सुनिए, जो रोजेदार की इफ्तारी करवाए ये इसके गुनाहों की मगफिरत और जहन्नम से आजादी का सबब बन जाता है। मुश्किल काम है, ज्यादा मेहनत वाला है, ज्यादा खर्चे वाला है, चंद रियाल के अंदर मुसलमान भाई का रोजा इफ्तार हो जाता है। सहाबा किराम ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे पास इतना पैसा नहीं है, इतनी गुंजाइश नहीं है कि हम लोगों की इफ्तारियां करवाएं। तो आप अलैहि सलाम ने फरमाया, ये सवाब अल्लाह हर उस शख्स को देता है भले जो अफतारी दूध से करवा दे, जो अफतारी दूध से करवा दे, खजूर या पानी से करवा दे। और जो रोजेदार को पानी पिलाता है अल्लाह उसे मेरे हौज से पानी पिलाएगा, जिसके बाद उसे कभी प्यास नहीं लगेगी जब तक वो जन्नत में दाखिल नहीं हो जाता। जो एक मुसलमान भाई को अफतारी में पानी पेश करता है अल्लाह उस पर भी
उसको कितने अजीम अमल से बदले से नवाज रहा है। और लाजिम नहीं है अफ्तारी करवाते में कोई लंबी चौड़ी डिशों की लाइन हो, जो आपकी सताहत है अगर आप दूध से करवा सकते हैं, खजूर से, पानी से करवा सकते हैं, तो अल्लाह उस पर भी वो अजर अता फरमाता है। रमजान के इस मुबारक महीने में कसरत से कुरान हकीम की तलावत कीजिए। सलफ सालेहीन कसरत से कुरान हकीम की तलावत करते, रोते, अल्लाह को याद करते, खुशू से कुरान पढ़ते। रमजान तो महीना ही कुरान का है, ये रमजान कुरान का महीना है। बाकी सारी किताबों को छोड़ दीजिए, बाकी तमाम अखबारात को छोड़ दीजिए, इंटरनेट की वेबसाइटों से खैर बात कह दीजिए, अपना पूरा वक्त जो वक्त आपको मैसर हो वो कुरान हकीम की तलावत में गुजारिए। जिब्राइल अलैहि सलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस कुरान हकीम का दौर किया करते थे रमजान में, और सलफ सालेहीन में बहुत से जो 3 दिन में कुरान हकीम पूरा कर लेते, कोई 7 दिन में, कोई 10 दिन में। सोचिए, और अल्लाह सबसे पहले कहने वाले को सोचने, फिक्र करने, अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मैं कुरान हकीम कितने दिनों के अंदर इसकी तलावत करता हूँ, दिन का कितना वक्त मैंने कुरान के लिए ख़ास किया हुआ है कि इस वक्त में मैं कुछ नहीं पढ़ूँगा, सिर्फ कुरान पढ़ूँगा। इल्ला मन रहिम रब्बी, हमारी कैफियत तो ये है कि एक रमज़ान गुजर जाता है, अगले रमज़ान तक वो कुरान ना देखना नसीब नहीं होता। रमज़ान रमज़ान में कुरान पढ़ते हैं, पूरा साल उसकी छुट्टी के दिन गुजरते हैं। और सलफ सालेहीन 3 दिन 7 दिन 10 दिन, 1 महीना बहुत ज़्यादा है, इसके अंदर कुरान हकीम को पूरा कर लिया करते। इमाम ज़ोहरी रहिमहुल्लाह के बारे में आता है कि रमज़ान में वो हदीस का दरस देना भी छोड़ देते थे और पूरा महीना कुरान हकीम की तलावत में। यही कौल सुफियान सौरी से भी आता है रहिमहुल्लाह कि वो रमज़ान का महीना आता तो बाकी तमाम तदरीस के अमाल को तरक करके कुरान हकीम की तलावत में लग जाते। सलफ सालेहीन कुरान हकीम को तवज्जो से पढ़ते थे, बेतवज्जो से नहीं। ये नहीं कि वो अरबी इबारत पढ़ ली और समझा नहीं, हमारी अक्सरियत की कैफियत यही है कि हमें अरबी इबारत पढ़ने का भी टाइम नहीं मिलता, वो भी रमज़ान में साल में एक मरतबा पढ़ते हैं। हकीकत यह है कि इस कुरान को समझने की ज़रूरत है, इसके मफहूम को दिल में उतारने की ज़रूरत है, इस कुरान पे अमल करने की ज़रूरत है। अल्लाह की कसम, जिस कौम ने कुरान को सीने से लगाया वो दुनिया और आखिरत में इज्जत पा गए, जिसने कुरान को छोड़ दिया वो जलील हो गए, वो मुअज्ज़ज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर, हम ख़ार हुए तारीख़ कुरान होकर। नुस्खा तो मौजूद है जो अबू बकर के हाथ में था, कुरान हकीम तो मौजूद है जो फारूक आज़म के हाथ में था, जो उस्मान गनी के हाथ में था, जो सैयदना अली के हाथ में था, जो सैयदना हसन के हाथ में, सैयदना अमीर मुआविया के हाथ में था, उन्होंने इस कुरान को थामा, दुनिया में गालिब हुए। हमने कुरान हकीम को छोड़कर अग़यार की किताबों को सीने से लगाया, हम दुनिया में जलील हो गए, वो इज्जत पा गए, हम जलील हो गए। लेकिन इज्जत की कुंजी अभी भी है, पढ़िए इसको अल्लाह के लिए, अल्लाह जज़ाए खैर दे। मुजम्मा मलिक फाहद की खिदमत तो कि वहां पर कुरान हकीम उर्दू जुबान में, पश्तो जुबान में, कश्मीरी जुबान में, मलबारी जुबान में, इंडोनेशियाई, फिलिपाइनी जुबान में कुरान हकीम के तराजे मौजूद है, लीजिए, पढ़िए, समझिए। अगर अब भी हमें से कोई ये कहे कि हमें समझ नहीं आती, उसकी जुबान में कुरान हकीम की तफसीर के तर्जमे हो चुके हैं, वो अल्लाह के सामने क्या मुंह लेकर जाएगा। कुरान हकीम कितनी अजमत वाली किताब है, इसका सुनना कितना बड़ा अमल है। सही बुखारी में ये रिवायत मौजूद है, प्यारे हबीब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने मसूद से कहा रज़ियल्लाहु अन्हु वर्दा, मुझे कुरान सुनाओ। कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, प्यारे नबी का नाम आए तो मोहब्बत से कहे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप एक मरतबा पढ़ोगे अल्लाह की 10 रहमतों के मुस्तहिक हो जाओगे। अल्लाह के हबीब, ये तो आप में नाजिल हुआ है, मैं आपको पढ़कर सुनाऊं। कहा इब्ने मसूद, मुझे कुरान सुनाओ, मेरा जी चाहता है मैं किसी गैर से कुरान सुनूं। कहा मैंने कुरान हकीम में सूरत निसा की तलावत शुरू कर दी, और जब मैं इस आयत पर पहुंचा फकैफा इज़ा जिना मिन कुल्ली उम्मतिन बिशहीद वजिना बिका अला हाउलाई शहीदा, उस वक्त क्या हाल होगा जब हर उम्मत में से हम एक शहीद, एक गवाह लेकर आएंगे और आपको इनके ऊपर गवाह लेकर आएंगे। तो आपने फरमाया बस करो इब्ने मसूद, बस करो। इब्ने मसूद फरमाते हैं मैंने निगाहों को उठाया, प्यारे हबीब अलैहि सलाम को देखा तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू मोतियों की तरह बह रहे। बहकी में सैयदना अबू हुरैरा से रिवायत है कि जब ये आयत नाजिल हुई
أَفَمِنْ هَذَا الْحَدِيثِ تَعْجَبُونَ وَتَضْحَكُونَ وَلَا تَبْكُونَ. تو اصحاب صفا رونے لگے, ان کا رونا سن کر رسول اللہ رونے لگے صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے تمام اصحاب رونے لگے. تو آپ نے فرمایا جو اللہ کے ڈر سے رو پڑے, جو اللہ کے ڈر سے آنکھوں سے آنسو بہا دے, اللہ اس میں جہنم کو حرام کر دیتا ہے. ہم روتے ہیں مال کی فکر میں, ہم روتے ہیں بیوی بچوں کی فکر میں, دنیا کے مسائل میں, کبھی تنہائی میں میں نے بیٹھ کر اللہ کو یاد کیا ہو اور اللہ کو یاد کرنے سے میری آنکھوں پہ سے آنسو بہے ہو. جو آپ اللہ کے راہ میں پہرا دیتی ہے مسلمان سرحدوں کا کفار کے مقابلے پہ کھڑے ہو کر, اور جو آپ اللہ کے ڈر سے روتی ہے, دونوں آنکھوں پہ اللہ نے جہنم حرام کر دی ہے. ابن عمر رضی اللہ عنہما جب قرآن حکیم کی تلاوت کرتے اور اس آیت پر پہنچے یوم یقوم الناس لرب العالمین, تو زاروں کا تار رونے لگے کہ ایک دن آنے والا ہے جس دن پوری انسانیت کو اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑا کیا جائے گا. مسجد میں فجر کے بعد سے طلوع شمس تک بیٹھ گئے. صحیح مسلم میں پیارے حبیب کا فرمان آپ کا عمل موجود ہے, جب فجر پڑھ لیتے اپنی جگہ نماز کی جگہ پر بیٹھے رہتے یہاں تک کہ سورج طلوع ہو جاتا اور آپ پھر دو رکعت نماز ادا کرتے. اور پھر آپ کا فرمان کیا ہے, جب انسان نماز پڑھے اپنی جگہ پہ بیٹھے دو رکعت نماز ادا کرے سورج نکلنے کے بعد, تو اللہ تعالیٰ اسے حج اور عمرے کا ثواب عطا فرما دیتا ہے پورے کا پورے کا پورے کا, اس عمل میں کوئی کمی نہیں. ہم حج و عمرہ کرنے کے لیے کتنی محنتیں کرتے ہیں, ابھی بھی ہمارے مکتب سے گاڑیاں جا رہی ہیں, رمضان شریف کی ہر جمعرات کو گاڑیاں نکلیں گی. آپ بھی آئیے, اپنے دوستوں کو بھی لائیے, یہ فرصت ہے, یہاں رہتے ہوئے اللہ کے گھر کی زیارت کا موقع ہے, یہ اللہ کی رحمت سے خیر ہے, اس کو حاصل کیجئے. لیکن یاد کر لیجئے, اگر آپ روزانہ اپنی مسجد میں فجر کی نماز سے سورج نکلنے تک بیٹھ جائیں, اللہ کا ذکر کرتے رہیں, سورج نکلنے کے بعد دو رکعتیں پڑھ لیں, تو پورے عمرے کا آپ کو اللہ ثواب عطا فرماتا ہے. اسی طرح رمضان میں اعتکاف کی عبادت بڑی عظیم عبادت ہے. صحیح بخاری میں ہے پیارے حبیب علیہ السلام ہر رمضان میں 10 دن اعتکاف کرتے, اور جو آپ کی وفات سے پہلا رمضان تھا اس میں آپ نے 20 دن اعتکاف کیا. رمضان میں عمرہ کرنا بڑا عظیم عمل ہے. صحیح بخاری میں پیارے حبیب کا فرمان ہے رمضان میں عمرہ کرنے کا ثواب حج کرنے کے برابر ہے, اور ایک روایت میں ہے کہ رمضان میں عمرہ کرنا گویا اس نے رسول اللہ کے ساتھ حج ادا کر لیا صلی اللہ علیہ وسلم. اسی طرح رمضان کے آخری عشرے میں لیلۃ القدر شب قدر ہے, اس کی تلاش کیجئے. تاک راتیں 21ویں 23ویں 25ویں 29ویں 27ویں ان راتوں میں تلاش کریں. ایک رات کی اللہ کی عبادت ایک رات میں 1000 ماہ کی عبادت سے بہتر ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی ہے من قام لیلۃ القدر, جو لیلۃ القدر میں قیام کر لیتا ہے اللہ اس کی زندگی کے سارے گناہ معاف کر دیتا ہے اگر ایمان اور احتساب ہو. کثرت سے ذکر اذکار کیجئے اور تمام باتوں کا نچوڑ اپنی نیت کو خالص کیجئے, اللہ کی رضا کو سامنے رکھیے. اگر اخلاص ہوا تو یہ اعمال انشاءاللہ آپ کے اور میرے گناہوں کے کفارہ بن جائیں گے, اگر ریاکاری ہوئی تو برباد ہو جائیں گے. اللہ سے دعا ہے اللہ اس مبارک مہینے کو, اس کی خیر کو, اس کے فضل کو حاصل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے, نیکیے کرنے کی توفیق عطا فرمائے, زندہ رکھے, ایمان پہ رکھے, موت دے تو اس حال میں دے. اللہ ہم سے راضی ہو, ہم اپنے اللہ سے راضی. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.